गुड इवनिंग टू ऑल। गुड इवनिंग सर। So without wasting further time, let's start. Let's start today's session. See, this is the program. We will understand this line by line, but before that, we should, I'll just show you the output. This program, if I'll show you the output of this, it is something like this. So rather than typing whole program as it is, I will explain you line by line ki how we are getting this, so that you can make yourself. After explaining whole program, I will ask you some modification and you have to suggest me that how we can do it. Fine. So to build this kind of program, the library which we required is Arcade. So we have to import Arcade. This is the library. Let me save this file. So import Arcade. What is Arcade? Basically, Arcade is a library which is used to build games, especially 2D games in with the help of Python. In Python, if we are building some games, then we use this library which is called as Arcade. So if I run this program, so initially this window has been created, this outer window has been created, and on that this Arcade example, it's written over there. So this window will have some width, will have some height, so that we have to mention. So we have assumed that the width and height of this window which we saw, width is 600, height is 600, it is in pixel. Now let me copy these two lines and I'll explain you what exactly it is. So this is arcade.open_window min bracket w comma h comma arcade example. If I run this, you can see arcade example. So here it's arcade example is written on this window. So that is because of this line, which is arcade.open_window in bracket w comma h comma arcade example. Next line is arcade.set_background_color arcade.color.white. So if I run this, so this white background is there. So this window, we just compare this program with, so it is having, this window is having width of 600, height of 600. It get open, a window get open, and it on that it is written like arcade example. You can see over here. Later on, arcade.set_background_color arcade_color.white. So it is having some white background. Why it is showing like this, I'll tell you afterward. Next line, I will explain you why it is showing like not responding. Usually, जो program होते हैं उसमें आप line by line run करते हो और आप output check करते हो. इसमें output show नहीं करेगा line by line. क्यों नहीं करता है? क्योंकि जब भी आप कुछ start करते हो तो इसमें आपको ये line लगती है arcade.start render. _render
What is the meaning of that? Means we are starting building something. That is start. And once that you work is a work which you have started, उसको complete हो गया जैसे कि मुझे simply face बनाना है यहाँ पे, वो face बन गया, तो उसको end करने के लिए मुझे वहाँ पे arcade.finish_render ये लगाना पड़ता है. Basically ये क्या है दोनों, तो start के लिए start and finish के लिए finish. आप इसके बीच में जब आप वो जो simply face बनाओगे उसके codes इसके अंदर आएंगे. अगर मैं अभी रन करूं इसको, तो स्टॉप कर दिया अभी, अब इसको रन करते हैं, तो ये विंडो क्रिएट हो गया. अभी देखो अभी वो अभी भी वो आ रहा है. ठीक है, एक सेकंड, नॉट रिस्पॉन्डिंग, जस्ट अ मिनट. सो फिनिश के बाद रन वाला जो है वो भी डाल देंगे, arcade.run. इसको रन किया तो हाँ अभी स्मूथ है. तो आपको ये आर्केड, ये और ये तो विंडो क्रिएट हो गया. जब आर्केड का मेन काम क्या होता है, ये अंदर का जो डिजाइन है वो क्रिएट करने के लिए, विंडो का क्रिएट करने के लिए नहीं है. उसके लिए आपको आर्केड स्टार्ट, आर्केड डॉट फिनिश रखना पड़ेगा, और इसको रन करने के लिए आर्केड डॉट रन. अब अगर मैं रन करता हूँ तो ये विंडो स्टेबल रहेगा. इसको अगर मैंने इधर खिसकाया, कुछ भी किया, क्लोज किया, तो भी वो हैंग नहीं हो रहा है, डिस्कनेक्ट नहीं हो रहा है, समथिंग कुछ ऐसा नहीं हो रहा है. ठीक है, अभी लाइन बाय लाइन एक एक चीज मैं ड्रॉ करूंगा और आपको बताते जाऊंगा. जैसे इसको रन किया तो मुझे क्या करना है, पहले बैकग्राउंड में एक सर्कल चाहिए, उसको बैकग्राउंड कलर जो होगा येलो होगा. ठीक है, बाद में उसके अंदर दो सर्कल और चाहिए, उसका कुछ रेडियस हम लोग डिफाइन करेंगे, उसको कलर जो होगा ब्लैक होगा. बाद में ये एक इस टाइप का कर्व बनाना है हमें. ठीक है, तो इसके अंदर तीन चीज आएंगी. पहला एक सर्कल जिसका बैकग्राउंड कलर येलो है, उसके बीच में दो छोटे सर्कल जिसका कि कुछ रेडियस होगा 20 या 30 रेडियस होगा, वो ब्लैक कलर का, और बाद में ये एक कर्व बनाना है. तो ये तीन चीजें हमें बनानी है. वो तीनों चीजें आ गई तो उसका मतलब हमारा काम हो गया. सो लेट्स स्टार्ट. इसको स्प्लिट किया तो आपको इजिली समझ में आता रहेगा. ये देखो, x is equal to 300, y is equal to 300, radius 200. किसका है वो? तो येलो वाला सर्कल जो है उसका. आर्केड डॉट ड्रॉ अंडरस्कोर सर्कल अंडरस्कोर फील्ड x y रेडियस. दिस इज द सिंटैक्स. यहाँ पे x था, y था, रेडियस था, इसलिए x कॉमा y कॉमा रेडियस अंडर कॉमा आर्केड डॉट कलर डॉट येलो y, बिकॉज का बैकग्राउंड कलर येलो चाहिए. एग्जाम्पल के लिए ऊपर में देख लो, यहाँ पे W एंड H ही डिफाइन किया. आर्केड डॉट ओपन अंडरस्कोर विंडो W कॉमा H आर्केड एग्जाम्पल. तो ये येलो विंडो क्रिएट हो गया. मैं प्रोग्राम में इसी लाइन को थोड़ा चेंज करता हूँ और आपको इसकी वैल्यूज चेंज करके मैं शो करता हूँ कि क्या अभी ये सेंटर पे आ रहा है एग्जैक्टली. ठीक है, मैं क्या करता हूँ, Y जो है वो 400 कर देता हूँ. ठीक है, अभी देखिए क्या, देखो अभी क्या आ रहा है, ऊपर शिफ्ट हो गया. ठीक है, वाई 500 किया तो और ऊपर शिफ्ट हो गया. अभी एक्स को अगर मैं चेंज करूंगा, बढ़ाऊंगा, तो वो राइट साइड में शिफ्ट होना चाहिए या लेफ्ट साइड में, देखते हैं हम लोग क्या हो रहा है. तो राइट साइड में वो, यहां से वो डिस्टेंस ले रहा है वो, और यहां पे वाई पे यहां से डिस्टेंस ले रहा है वो. ठीक है, तो मैं क्या करता हूं, जस्ट चेंज के लिए मैं इसको 800 कर देता हूं और इसको 800 करता हूं, ताकि हम लोग नया विंडो एक जो हमारा डिफॉल्ट प्रोग्राम है उससे थोड़ा अलग बनाने की कोशिश करेंगे हम लोग. ठीक है, ये अभी ये सेंटर में, मतलब वाई को चेंज करेंगे, थोड़ा सा नीचे ले लेते हैं तो वाई के बराबर, ये वाई में बैठ जाएगा. एक्स के हिसाब से ठीक है वो, ठीक है, वाई के हिसाब से थोड़ा सा ऊपर है. तो लेट्स मी पुश टू 450.
450 ठीक लग रहा है क्या? 400 करके देखते हैं और बाद में फिर अगर नहीं हुआ तो 450 कर देंगे। ठीक लग रहा है अभी, ठीक है। येलो विंडो क्रिएट हो गया, इसको अगर मैंने रेडियस 250 किया तो क्या होता है देखते हैं। ठीक है ये रखते हैं, बाद में अगर लगा तो चेंज कर लेंगे। ठीक है ये हो गया, अभी बैकग्राउंड येलो ही रखते हैं, आगे लगा तो चेंज कर लेंगे। तो फिलहाल तो आपको जो सर्कल बनाने के लिए उसका एक्स के रिस्पेक्ट में वाई के रिस्पेक्ट में बताना था, एक डायमेंशन देना है, उसके बाद जो सर्कल है उसका रेडियस क्या होगा वो बताना है, और बाद में इस लाइन के थ्रू आप उसको कलर दे दो आप। ठीक है ये हो गया, अभी हम लोगों को दो छोटे सर्कल ड्रॉ करने हैं उसके अंदर, जिसको कि जो आंख दिख रही है आपको, आईज विच यू आर सीइंग ओवर देयर। अगर ये डिफॉल्ट प्रोग्राम को मैं रन करूं, सो यू कैन सी, जस्ट ए मिनट है, थोड़ा डिस्टर्बेंस हो रहा है, मैं आई क्लोज दिस डोर। डिस्टर्बेंस नहीं होगा। तो इसके अंदर जो आईज दिख रही है आपको दो, वो अभी हमें करना है, तो उसको भी हम लोग ऐसे ही करेंगे, एक्स के रिस्पेक्ट में कुछ, वाई के रिस्पेक्ट में, और ऐसा कुछ रेडियस कर देंगे और उसको कलर ब्लैक ऐसा कुछ करने का कोशिश करेंगे, ये डालने की कोशिश करेंगे। तो अगर हम लोग वैसा करते हैं तो ये अगर मैं करूं, आप ऊपर वाले लाइन को भी जो प्रोग्राम में है यहाँ पे, इस लाइन को भी कॉपी पेस्ट करके उसमें चेंजेस कर सकते हैं हम लोग। ठीक है तो अगर मैं ये करता हूँ तो इसमें एक्स के रिस्पेक्ट में डिस्टेंस दी हुई है, वाई के रिस्पेक्ट में डिस्टेंस दिया है, रेडियस दिया हुआ है, आरके डॉट रॉ अंडरस्कोर सर्कल अंडरस्कोर फील्ड एक्स वाई रेडियस आरके डॉट कलर डॉट ब्लैक। सो लेट्स रन दैट। तो ये एक आंख क्रिएट हो गई है। एम आई ऑडिबल ना, स्क्रीन इज विजिबल टू यू? यस सर। यस सर। तो ये आई इज, ये दिस इज लेफ्ट आई, तो इसको थोड़ा सा हम लोग क्या करेंगे, दिस यहाँ पे उसने x को ये लिया हुआ है, y को ये लिया हुआ है, तो x के तरफ से थोड़ा डिस्टेंस कम करते हैं हम लोग और y के तरफ से थोड़ा डिस्टेंस बढ़ा देते हैं हम लोग। ठीक है तो x के रिस्पेक्ट में थोड़ा सा कम करेंगे, मतलब कितना करते हैं हम लोग, 300 करते हैं, y के रिस्पेक्ट में थोड़ा सा बढ़ा देंगे। Now let's see क्या आता है। ये यहाँ पे एक और आंख आएगी और बाद में यहाँ पे इसमें ले थोड़ा सा और ऊपर कर देंगे। और 50 यहाँ पे एक आंख आएगी, यहाँ पे अगर लगा तो बाद में हम लोग चेंज कर लेंगे। ठीक है तो दिस इज रेडी। नेक्स्ट जो है अभी हमें वो लेफ्ट आई थी, राइट आई देखते हैं हम लोग। तो राइट आई के लिए क्या करना पड़ेगा, एक्स मतलब लेफ्ट से डिस्टेंस, इसको बढ़ाना पड़ेगा हमें, लेट आई मेक इट 500 एंड वाई से जो है वो डिस्टेंस सेम ही रखेंगे क्योंकि वो सेम ही लाइन में चाहिए हमें। ठीक है देखते रन करके, ठीक लग रहा है फिलहाल तो, अगर लगा थोड़ा शिफ्ट कर लेंगे हम लोग हल्का सा, ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस देख लेते हैं हम लोग। ठीक है अभी सिमली वाला जो है नीचे जो स्माइल फेस है वो बनाना है हमें, उसमें देखते हैं ध्यान से वो क्या है। एक सेकेंड एक्स 300 वाई 200 क्यों, ताकि ये जो फेस दिख रहा है हमें ये एक्चुअल में स्ट्रेट है, बाद में उसको कर्व किया उन्होंने, तो उसका एक्स के रिस्पेक्ट में एंड वाई के रिस्पेक्ट में, एक्स के रिस्पेक्ट में और वाई के रिस्पेक्ट में डिस्टेंस वहां मेंशन किया हुआ है। ठीक है तो वो चीज हम लोगों ने यहाँ पे मेंशन की है, एक्स 300 वाई 400 वाई 200, बाद में इसको विड्थ एंड हाइट दिया हुआ है,
ये विड्थ और हाइट क्या होता है, जब मैं इसको चेंज करूंगा तब आपको समझ में आएगा, ठीक है। स्टार्ट एंगल 190, एंड एंगल 350, ये कर्व करने के लिए दिया हुआ है इसको। आर्केड डॉट ड्रॉ अंडरस्कोर आर्क डॉट आउटलाइन, जो भी पैरामीटर्स यहाँ पे लिया, एक्स वाई डब्ल्यू एच, एक्स वाई डब्ल्यू एच, ठीक है। आर्केड डॉट कलर डॉट ब्लैक, क्योंकि वो जो लाइन है ब्लैक है। स्टार्ट एंगल ये वाला, कॉमा, एंड एंगल एंड 10 डिग्री, ठीक है। तो ये रन करते हैं पहले और उसके बाद हम लोग देखेंगे क्या है वो। ये यहां पे आ रहा है, ठीक है। तो इसको मैं थोड़ा सा x से थोड़ा सा मैं इधर लूंगा, x को शिफ्ट करूंगा, और y से भी थोड़ा सा मैं बढ़ाऊंगा। तो x से थोड़ा सा बढ़ाऊंगा, y से थोड़ा ज्यादा बढ़ाऊंगा। तो x से थोड़ा सा बढ़ाया मतलब लेट इट बी 340, एंड y को भी थोड़ा सा बढ़ाया मतलब लेट इट बी 270। ठीक है, अभी मैं क्या करता हूं, इसको x के रिस्पेक्ट में थोड़ा सा और बढ़ाता हूं। मैं x के रिस्पेक्ट में बढ़ाया तो 380, ये है। इसको थोड़ा सा और y के रिस्पेक्ट में बढ़ाएंगे, y के रिस्पेक्ट में बढ़ाया तो 300 कर दिया। ये हो गया। अभी थोड़ा सा इसको मैं x के रिस्पेक्ट में थोड़ा सा और करता हूं, मैं ठीक लग रहा है, हल्का सा बाद में देख लेंगे। अब इसको थोड़ा सा मुझे, मैं पहले आपको w एंड h चेंज करके दिखाता हूं यहां पे, तो आपको समझ में आएगा कि ये क्या चेंज हो रहा है एग्जैक्टली। w मैंने सपोज 180 कर दिया, 120 से क्या हो रहा है ब्रिथ, देखो वो कितना वो हो जाएगा, ये देखो ब्रिथ, ठीक है। अभी लेट्स मेक इट 240, देखो कैसा हो गया। तो उसके हिसाब से अगर मैं 150 रखता हूं तो क्या होता है, ठीक है, ठीक है। एंड हाइट, हाइट मतलब वो जो, ये देखो हाइट अभी 100 है, अगर मैंने 180 किया तो देखो क्या होता है, ये देखो, ठीक है। तो उसको हाइट मतलब ये जो ऊपर का जो कॉर्नर है उससे, और ये जो नीचे वाला इसके बीच का डिस्टेंस जो है दैट इज हाइट, ठीक है। ब्रिथ जो है वो कितना वो खुलता है उसका स्माइल, दैट इज ब्रिथ। तो इसको मैं अगर 130 करूं तो इसको 110 करूं तो ये 110, ठीक है, 110, ठीक है, ठीक लग रहा है अभी फिलहाल। ये लगा तो हल्का ऊपर कर सकते हैं उसको, अभी ये क्या है, स्टार्ट एंगल एंड एंड एंगल। अगर स्टार्ट एंगल को मैंने 190 की जगह सपोज 290 किया, देन ओके यहीं पे रुक गया वो। अगर 390 किया तो गायब ही हो गया, ठीक है। 190 किया तो ओके वो स्टार्ट एंगल, ओके, एंड एंड एंगल किया तो वो लेफ्ट साइड से उतना कम होता जाएगा, ओके। अगर बढ़ाऊंगा तो इसको मैं 550 किया तो उतना वो ऊपर से 360 के ऊपर चला गया ना वो, इसलिए वो सर्कल हो गया पूरा। एंड एंगल जो है 360 से ऊपर गया तो पूरा सर्कल हो गया। 360 से कम करेंगे, जैसे कि मैं यहाँ पे सपोज
350 करता हूं एंड एंगल. ओके फाइन. क्या होता है, दिस इज स्टार्टिंग एंड इट्स मूव ऑन लाइक दिस. तो ये 180 तक ऐसा होता है, ये ऐसा. तो एंड एंगल हो गया. अभी आर्केड डॉट ड्रॉ आर्क आउटलाइन एक्स वाई डब्ल्यू एच. ये 10 है, इसको 40 कर दो. तो ये उतनी इसकी थिकनेस बढ़ गई है. ओके फाइन. फॉर थिकनेस इट इज एक्चुअली में फाइन. लेट्स मेक इट 20. Let's make it 20. Is it okay now? ठीक लग रहा है क्या ये? Yes sir. के 190 से लेके 350 है, कितना एंगल आता है? 350 माइनस 190 किया तो कितना आएगा? 160. ठीक है, 180 से थोड़ा कम है. और अगर आप इसको देखते भी हो एग्जैक्टली 180 नहीं होता. 180 होता मतलब ये थोड़ा सा ये 10 डिग्री इधर होता और 10 डिग्री इधर होता, तो एग्जैक्टली 180 होता वो. ठीक है. सो दिस इज दैट सिंबल व्हिच वी आर ट्राइंग टू बिल्ड, व्हिच वी आर ट्राइंग टू मेक. हैव यू अंडरस्टूड दिस? कुछ नहीं है. इसका आउटपुट को अगर आप देखो, फिर से बताता हूं मैं, इसका आउटपुट जो है उसमें एक बैकग्राउंड है विंडो, उसके बाद एक सर्कल है येलो का, इसके अंदर दो सर्कल है छोटे छोटे ब्लैक कलर का, और एक कर्व स्माइल है. ठीक है. तो उसके हिसाब से इस प्रोग्राम के जो पार्ट है, एक येलो वाला दो, ये आंख दोनों 3-4 और स्माइल 5. तो अगर आप देखते हो इसको, तो ये विंडो के लिए एक, येलो जो सर्कल है उसके लिए दो, ये जो दोनों आईज है उसके लिए 4, 3-4 हो गए, और ये जो बीच में स्माइल है उसके लिए ये 5. दैट्स इट. छोटा सा प्रोग्राम है, 35 लाइंस का, कुछ भी नहीं है उसमें, भी बहुत सारा लाइन तो वेकेंट है. अभी इसमें क्या है मैं बताता हूँ आपको. आप मेरे को एक सजेशन दो आपके इस पे. मैं आपके पास सिस्टम तो नहीं होगा अभी, सो कैन यू सजेस्ट मी? कंट्रोल ए, आप लोग वहां से बताते जाओ, मैं वहां वैसा वैसा टाइप करते जाऊंगा इसके ऊपर. अरे यार, टू ये स्माइल को मेरे को सैड में कन्वर्ट करना है. सैड में, सैड मत मालूम है ना आपको? हेलो. हाँ, तो क्या कर सकते हैं, कहाँ चेंजेस करेंगे और क्या चेंजेस करेंगे वो भी मैं हेल्प कर देता हूँ. चेंजेस जो करना है वो यहाँ पे करना है, इतने लाइन में. चलो बताओ अभी. साहिल, करण, टेल मी. सर स्टार्ट एंगल कम कर, एंड एंगल कम कर दो सर. कितना करूं? 150 करके देखो. 150. एक सेकंड, दो मिनट.
Just a second. Huh? वन फिफ्टी किया और किसने चैट में भी कुछ डाला है। एक सेकंड लेट मी रीड। तो 150 किया एंड एंगल। आप बाकी लोग भी दिमाग लगाने का। गायब ही हो गया वो। फिर अगर स्टार्ट एंगल इंक्रीज किया तो 350 और इन एंगल 190। ये 350 किया ऐसा। हेलो सर। हाँ बोलो सर। जो पहले वाले एंगल थे ना सर, इंटरचेंज कर दिया सिर्फ सर। हाँ वो ही उसने बताया ना। सर हाइट जीरो कर दो। क्या बोल रहे हो? हाइट जीरो कर दो ये वाली ऐसे। यस सर। बताओ सर एंड एंगल चेंज करके हाइट जीरो करो। जो एंड एंगल स्टार्टिंग में था वो स्टार्ट एंगल, और एंड एंगल जो स्टार्टिंग में था 190 और 350 वो रखे हाइट जीरो करो। एक सेकंड। पहले क्या था? यहाँ 190 था, यहाँ पे क्या था? 350 था। स्टार्ट एंगल 360 एंड एंड एंगल 540। पहले ये करके देखते हैं, अभी एक एक करके देखेंगे। ये ऐसा आया ठीक है। ये अलग सिमली मिल गया हमको। अभी आपने क्या बोला करण? स्टार्ट एंगल 360 एंड एंड एंगल 540 और हाइट दो सर उसको थोड़ा। क्या हाइट दो बताओ? 110 था पहले हाइट जो था ना, इनिशियली इट वाज 110। तो अभी क्या दो? एक्सेलेंट। ठीक है, थोड़ा और इसको कम करना हुआ तो, हल्का सा इसको कम करना हुआ तो, या ठीक लग रहा है ये? इसका फ्लैटनेस थोड़ा सा, इसका विड्थ जो है वो ज्यादा बढ़ा देते हैं, विड्थ कम है। पहले वाला ठीक लग रहा था क्या? हेलो पहले वाला ही ठीक लग रहा था। या सर बोलो।
बोलो। हेलो, ठीक है, तो ये दो प्रोग्राम हो गए हमारे को, ये मैं पोस्ट कर देता हूँ। एक और एग्जांपल लेते हैं हम लोग, जिसमें कि प्रोग्राम लीप ईयर का लेंगे हम लोग, एंड लेट मी अपलोड दिस। एक फ्री ऑफ कॉस्ट एडवाइस है जो आजकल मैं एक्सपीरियंस कर रहा हूँ मेरे पर्सनल इसमें से, कि वेन एवर यू स्टार्ट अर्निंग विद द फर्स्ट सैलरी इटसेल्फ, यू स्टार्ट डूइंग इन्वेस्टमेंट। एंड इन्वेस्टमेंट के लिए बेस्ट जो ऑप्शन है उसमें आप म्यूचुअल फंड में डालो, SIP करो, शेयर मार्केट खेलो। शेयर मार्केट में बोलते हैं रिस्क है, मानता हूँ मैं, लेकिन फिर भी क्यूमुलेटिव रिस्क लेने का। अगर इफ यू आर स्टार्टिंग इज 40,000 रुपीज, सो यू कैन स्पेंड एटलीस्ट 2,000 to 5,000 रुपीज इन शेयर मार्केट। बाकी के 5 to 10,000 आप म्यूचुअल फंड में डालो। म्यूचुअल फंड इज वेरी सेफ, सो बहुत सारे ऐसे शेयर्स हैं जो सेफ है। शेयर्स नहीं, जो SIP लेते हो, जो भी बाकी चीज लेते हो, वो जब सेफ है एज कम्पेयर टू शेयर मार्केट्स। तो आप फर्स्ट डे से स्टार्ट करो, क्योंकि आई हैव बीन टू लेट। मैं सर्विस के 10 साल बाद मुझे ये चीज रियलाइज हो रहा है। हमारे साथ कुछ कुछ फैकल्टीज है जिनके पास 10-15 लाख, 20 लाख की प्रॉपर्टी हो गई है ओनली बिकॉज ऑफ द शेयर मार्केट्स एंड म्यूचुअल फंड। और उनको अभी जो पैंडमिक सिचुएशन है उसमें बिल्कुल भी पता भी नहीं चला उनको कि सैलरी के क्या इश्यूज है, कुछ है या जो भी है। तो दिस इज माई पर्सनल सजेशन। एंड वन मोर थिंग, इफ यू रियली थिंक, तो कितनी बुरी सिचुएशन भी आ जाए, क्रेडिट कार्ड मत लो। लास्ट एकदम कुछ नहीं हो पा रहा है, लेकिन आपको मालूम है कि 2-4 महीने में आ जाता है सैलरी या कुछ आने वाली है चीजें, तो क्रेडिट कार्ड लेते हो, देन दैट इज अनदर थिंग। जैसे कि मेरे साथ एक था, उसको मालूम था कि मैं आगे जाके मैं कर लूंगा, और उसको अचानक से 18,000 रुपीज लग रहे थे, कोई सोर्स नहीं था। उसने क्रेडिट कार्ड लिया, उस पर 1.5 लाख का था, तो उसको 18,000 लग रहे थे, उसने 18,000 लिया, और उसको 5 दिन के बाद पैसे आए, तुरंत उसने चुका दिया पैसे और बंद कर दिया कार्ड को। तो दैट इज डिफरेंट थिंग, बट डोंट गो फॉर क्रेडिट कार्ड ऑल्सो। तो ये अपलोड हो गया। अभी एक एक लास्ट प्रोग्राम लेते हैं, देन वी विल वाइंड अप। दिस इज अ प्रोग्राम टू चेक वेदर, सी, इंटर ईयर 1988 मंथ, मंथ मतलब नंबर मंथ का सेकंड, इट्स अ लीप ईयर एंड नंबर ऑफ डेज इन द मंथ इज 29। सच काइंड ऑफ क्वेश्चंस विल बी आस्क्ड ड्यूरिंग योर प्लेसमेंट्स। ये वो बोलते हैं टेक्निकल राउंड है, और उसमें वो कोड रन करने के लिए बोलते हैं। सो विल यू, हाउ विल यू राइट अ प्रोग्राम यूजिंग पाइथन? आपने बोला पाइथन मुझे आता है, तो राइट अ प्रोग्राम इन पाइथन टू चेक
that will show you whether the year is leap or not, whether it is a leap year or not, and it will show the number of days in the month. So ye program hai, chota sa program hai. मैं चाहूँ तो उसको टाइप करके साइड में दिखा सकता हूँ आपको एक एक लाइन, ठीक है? यहाँ से बताए तो भी आपको समझ में आ जाएगा. देखो क्या है, पहले हमें इट विल आस्क फॉर एंटर द इयर्स, एंटर द इयर्स. तो यहाँ पे डाल दिया हम लोगों ने एंट इनपुट एंटर द ईयर, उसको वेरिएबल वाई दे दिया. एंट इनपुट एंटर द मंथ, इसको वेरिएबल एम दे दिया. नाउ आपको मालूम है ईयर इज अ लीप और नॉट, वो कैसे मालूम पड़ता है? Who will tell me कि कैसे? 29 days होते हैं सर फ़ेब्रुअरी मंथ में. नहीं, एक एक साल जो है वो लीप है कि नहीं, वो कैसे मालूम पड़ता है? Divide by 2 सर, sorry 4. 4 sir. If it is divisible by 4, that means it is a leap year. Yes. For example, 2021. Is it divisible by 4? No. No. Yes, so it is not a leap year. Not a leap year मतलब क्या? Not a leap year मतलब इसके फरवरी वाले महीने में, इस अगर leap year नहीं है तो फरवरी में 28 days होंगे, फरवरी में 28 days होंगे, and उस साल और ईयर में कितने दिन होंगे? 365, ठीक है? 365. एक और एग्जांपल लेता हूं, 2016. इज इट डिविजिबल बाय 4? यस. यस. सो 2016 इज अ लीप ईयर, इट इज अ लीप ईयर. फरवरी में कितने दिन होंगे इसमें? 29. और उस साल कितने दिन का होगा? वो साल 366, ठीक है? ठीक है, तो मुझे ये बताओ, ये प्रोग्राम जो है, ये प्रोग्राम इसलिए मैं शो कर रहा हूँ, यहाँ पे ये लीप थोड़ी देर के लिए भूल जाओ, ये वेरिएबल हम लोग बाद में डाल देंगे वहां पे. यहाँ पे बताया हुआ है कि वाई, वाई मीन्स जो एंटर द ईयर, तो ईयर जो डालेंगे वो मॉड्यूलो 4 इज इक्वल टू 0. सो इफ इट इज डिविजिबल, दैट ईयर इज डिविजिबल बाय 4 एंड रिमाइंडर वी आर गेटिंग मीन्स 0, दैट मीन्स इट इज अ लीप ईयर. इफ इट इज अ लीप ईयर, दैट मीन्स इट विल हैव 366 डेज in that year, and also in February it will have 29 days. ठीक है? Then what is the use of this part? मैं बता देता हूँ, कैलेंडर ईयर के लिए होता है वो. कैलेंडर ईयर मतलब क्या हो गया? 1900, 2000, 1800, इसको कैलेंडर ईयर बोलते हैं. तो वो लीप ईयर है कि नहीं, तो वो उसके हम लोग 400 से भी डिवाइड करते हैं और 4 से भी करके देखते हैं. बेसिकली इसको हम करने के लिए वी गो विथ 400, एंड फॉर रेस्ट ऑफ द ईयर वी गो विथ 4. तो अगर वो दोनों से है, क्योंकि ये भी 400 से भी डिविजिबल हुआ है, 4 से भी डिविजिबल हुआ है, तो इसीलिए दोनों से हम लोग चेक कर लेते हैं. ठीक है, अगर वो दोनों से डिविजिबल हुआ है, दैट मीन्स इट इज अ लीप ईयर. बट ये जो है, इट इज नॉट डिविजिबल बाय 400, बट इट इज डिविजिबल बाय 4, सो स्टिल इट इज अ लीप ईयर. और कैलेंडर ईयर के लिए ये भी अप्लाई कर देते हैं हम लोग. ठीक है, दोनों केस में वो लीप ईयर होता है. अगर वो 400 से भी डिविजिबल बाय नहीं है, 4 से भी डिविजिबल बाय नहीं है, देन इट इज नॉट अ लीप ईयर. यहाँ पर वही लिखा है
if y percentage y modulo 400 is equal to 0, it's a leap year. Else if y is modulo 4 is equal to 0. एक सेकेंड ना. ठीक है, एल्स इट्स नॉट अ लीप ईयर. तो लीप ईयर हमारा इधर ही खत्म हो जाता है. बट हमें इस प्रोग्राम में एक और चीज डाला हुआ है कि एंटर द मंथ, मतलब अगर मैंने वहां पे डाला 3 तो वो ऐसा बताएगा कि उस महीने में कितने दिन है, नंबर ऑफ डेज इन द मंथ. तो लीप ईयर तो यहां से फाइंड हो गया, अभी उस महीने में कितने दिन है वो भी फाइंड करना है. तो एक वेरिएबल लिया हम लोगों ने डेज ऑफ मंथ. तो डेज ऑफ मंथ मतलब हम लोगों ने क्या किया, 31st डे वाले जितने भी मंथ होते हैं 31st, उसके नंबर यहाँ पे डाल दिया हम लोगों ने. क्या किया, 1, 3, 5, 7, 8, 10, 12. कौन कौन से महीने है, जनवरी, मार्च, मई, जुलाई, अगस्त. अब ये क्या है, 10th ना, अक्टूबर एंड दिसंबर. तो यहां पे इसको इस वेरिएबल में डाल दिया है, डेज ऑफ मंथ. अभी क्या बोला, इफ एम इन डेज ऑफ मंथ देन डेज इज इक्वल टू 31. ठीक है, ठीक है. तो एल्स, ये इफ हो गया, इसका एल्स क्या है, एल्स में ऐसा होगा या तो 31st अगर नहीं है तो 30 होगा, 29 होगा, 28 होगा. ठीक है, अभी 28 एंड 29 के लिए क्या, एल्स में फिर डाला इफ एम, ये जो वेरिएबल है, एम इज इक्वल टू 2, मतलब अगर फरवरी है, इफ लीप इज इक्वल टू 1, लीप इज इक्वल टू 1 के लिए क्या करना पड़ेगा हमें, तो जब वो लीप ईयर हो रहा है तो वहां पे एक वेरिएबल ले लिया लीप और उसको हमने 1 कर दिया है. तो जब लीप हो रहा है तो वेरिएबल 1 है और लीप 1 है, और स्टार्टिंग में लीप वेरिएबल लिया इसको डिफाइन करना पड़ेगा. तो लीप इज इक्वल टू 0 हम लोगों ने वैल्यू असाइन कर दिया, डिफॉल्ट वैल्यू. ठीक है, और जब वो लीप, ये वैल्यू चेंज कब हो रही है, अगर वो लीप हो रहा है, लीप ईयर हो रहा है, तभी वो चेंज हो रही है यहाँ पे, लीप इज इक्वल टू 1. ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो गया, अगर वो इनमें से किसी में फॉल कर रहा है, वो इफ एम इन डेज ऑफ मंथ देन डेज इज 31 हो जाएगा, एल्स हमारे पास ऑप्शन है 28, 29 एंड 30 का. तो 28 एंड 29 जो है उसके लिए क्या करना पड़ेगा, तो इफ एम इज इक्वल टू 2, मतलब अगर फरवरी में आ रहा है, इफ लीप इज इक्वल टू 1, दैट मीन्स डेज इज इक्वल टू 29, एल्स डेज इज इक्वल टू 28, एल्स डेज इज इक्वल टू 28. तो ये इफ का, ये एल्स यहाँ खत्म हो गया. अभी हम लोग इफ का एल्स देखेंगे. तो ये एम कंप्लीट हो गया, एम इज इक्वल टू 2, मतलब 29 भी कंप्लीट हो गया, 28 भी कंप्लीट हो गया. तो हमारे पास दूसरा ऑप्शन क्या आता है एल्स में, कि अगर वो एम इज इक्वल टू 2 में नहीं आ रहा है, मतलब फरवरी में नहीं है, तो ऑब्वियसली बात है 31st हो चुका है, 29 हो चुका है, 28 हो चुका है. तो हमारे पास एक ही ऑप्शन बचता है एल्स का, दैट इज डेज इज 30. ठीक है, तो ये चारों इसमें कवर हो जाते हैं, 31st भी, 31st वाले जो महीने वो यहाँ पे डाल दिया हम लोगों ने, दूसरा जो है फरवरी में 29, 28 एंड एल्स में 30. इसका उल्टा क्या कर सकते हो आप लोग, तो यहाँ पे डेज ऑफ मंथ में लाइक यू कैन लाइक राइट 4, 6, 9, 11. ठीक है, यहाँ पे लिखो इफ एम इन डेज ऑफ मंथ डेज इज इक्वल टू 30, बाकी यहाँ पे ये सब सेम रहेगा, एल्स डेज इज इक्वल टू 31. ठीक है, प्रिंट नंबर ऑफ डेज इन द मंथ इज डेज. तो डेज किया तो ये जो था वो उसके हिसाब से प्रिंट करेगा यहाँ पे. एक बार वापस से मैं इसको रन करता हूं एंड वी विल सी.
नंबर ऑफ इयर्स इंटर द ईयर, तो सपोज मैंने 2021 डाला, मंथ डाला, अभी मंथ कौन सा चल रहा है, अक्टूबर, नंबर मतलब नंबर डालना है, रन किया, इट्स नॉट अ लीप ईयर, और इस महीने में अक्टूबर महीने में इट्स, देखो यहाँ पे क्या, इट्स नॉट ए लीप ईयर, मतलब जो ये ईयर है वो लीप ईयर नहीं है, एंड इंटर द मंथ मतलब अक्टूबर में नंबर ऑफ डेज 31, तो ये दोनों आ जाते हैं, लीप ईयर इधर ही खत्म हो गया, ऊपर में यहाँ से यहाँ तक में, उसमें खाली डेज पता करना है, इसलिए ये भी डाल दिया उसके अंदर, ठीक है। अब इस प्रोग्राम को दो पार्ट से देखो, अगर लीप का होगा तो इतना ही, एंड डेज का होता तो इतना, ठीक है। छोटा सा प्रोग्राम है, ये भी मैं अपलोड कर देता हूँ, दोनों अलग अलग प्रोग्राम भी कर सकते हो और एक बार साथ में भी करके देखो आप, ठीक है, तो प्रैक्टिस होगा। दूसरी चीज, अपनी तारीफ नहीं कर रहा हूँ, बट वेन आई वॉज स्टूडेंट मेरे को ये सारे प्रोग्राम लॉजिकली याद थे, हम लोगों ने सी लैंग्वेज उस टाइम पढ़ा था, कोई भी प्रोग्राम बोलता था ना तो उसका कंसेप्ट ऐसे पैलिंड्रोम क्या होता है वो मालूम होना चाहिए, वो मालूम है, फेबोनाची सीरीज क्या होती है वो मालूम है, उसको फिर तो कैसे भी बना सकता था मैं, ठीक है, अपने टाइम, लेकिन उसके लिए थोड़ा सा टाइम लेता था मैं, लेकिन मुझे एक चीज मालूम थी कि अगर इंटरव्यू में बैठूंगा तो उतना टाइम नहीं मिलेगा, तो ये सारे प्रोग्राम मुझे याद थे, सारे के सारे प्रोग्राम। सम ऑफ डिजिट्स का याद है, अगर मान लो मैंने रिवर्स ऑफ ए नंबर भूल भी गया या नहीं भी आता, लेकिन मुझे जैसे ही रिवर्स ऑफ ए नंबर बोला तो मुझे मालूम था कि सम ऑफ नंबर मुझे आता है, मैं फट से सम ऑफ नंबर विद इन फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में टाइप कर दूंगा मैं उसको, और जैसे ही मुझे मालूम है उसने पूछा मेरे को रिवर्स ऑफ ए नंबर है तो उसका लॉजिक मुझे मालूम है, वहां पे जहां सम ऑफ नंबर है उसके आगे एक लाइन डाल के प्रिंट में वो जो लाइन है वो डाल देने की, तो अपने आप आउटपुट आ जाएगा। इतना फास्ट होना चाहिए आपका, इतना जब फास्ट होगा तभी आपको 4.5, 5, 6, 7, 8 लाख का पैकेज मिलेगा। 8 लाख का पैकेज मतलब क्या कि आप 10 साल वाले आदमी से एक ही साल के अंदर आप आगे आ गए हो, जो आदमी को बाकी जगह पे 8 साल 10 साल लग जाते हैं उस पैकेज में पहुंचने के लिए, वो आपको स्टार्टिंग में मिल रहा है, उसके लिए इतना तो एडवांस होना पड़ेगा आपको, तभी हो सकता है। अगर नहीं सर हम इतना कैसे रटेंगे कैसे, तो रटने वाली बात ही नहीं है, वो आपका स्किल देखते हैं, वो उसको भी मालूम है 500 प्रोग्राम नहीं मालूम है, लेकिन 500 जैसा उसको 4 प्रोग्राम मालूम है, तो 4 प्रोग्राम से 500 प्रोग्राम बना लेगा वो। मैं भाषण जैसे शुरू किया सिद्धि भाग गई यहाँ से, ठीक है कोई बात नहीं। नहीं सर वो मैं, कौन फिर लिफ्ट किसने किया सर, वो नहीं नहीं वो भी है, वो कुछ नेटवर्क इशू था। ठीक है ठीक है ठीक है, नहीं मेरे को कैसा होता है थोड़ा सा मैं देखता हूँ ना, मेरे पास जिस साल मैं पास आउट हुआ उस साल एक भी अपॉर्चुनिटी नहीं थी, रिसेशन था 2009 में, 2008 में रिसेशन हो गया था तो हमें अपॉर्चुनिटी नहीं मिली थी, बट ठीक है आपके पास इतनी अपॉर्चुनिटीज आती है तो आप लोगों ने उसको उठाने का। अभी पूजा का जो पैकेज मिला है अच्छा, उसको 3.1 का मिला है, दैट इज 25,000 प्लस, ठीक है। तो पूजा अभी उस 25,000 से हमको पार्टी देगी बाद में आगे जाके, ऐसा हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। पक्का सर, जरूर जरूर, बोला एक बार डिग्री हाथ में लगा उसके बाद कहाँ भागूंगे मालूम ही नहीं पड़े, हाथ में नहीं आऊंगी सर, नहीं सर आऊंगी ना। ठीक है हम लोग वेट करेंगे। यस सर, आप लोगों को मालूम है पूजा को एटॉस में जॉब लगा है? यस सर, यस सर, कांग्रेट्स। और भी कंपनियां अभी और भी कंपनियां आने वाली है, तो आप लोगों को, और करण आप लोग नेक्स्ट ईयर में आपको भी पैकेज।